हनुमान जी को गदा किसने भेंट की थी? नहीं पता इसका आंसर। हनुमान जी को गदा। श्री राम जी। शिव जी ने। हनुमान जी की शक्तियों से प्रसन्न होकर कुबेर देवता ने उन्हें गदा भेंट की थी और यह गदा भेंट करते समय उन्होंने यह वरदान भी दिया था कि इस गदा को हाथ में लेकर वो कभी भी कहीं भी युद्ध करेंगे तो परास्त नहीं होंगे। हनुमान जी के गदा का नाम कोमोद की गदा है और हनुमान जी हमेशा इसे बाएं हाथ में रखते हैं, इसीलिए उन्हें वाम हस्त गदा युक्तम भी कहा जाता है। अब फालतू की वीडियोस तो बहुत ज्यादा शेयर करते हो, अपने धर्म की इन अच्छी चीजों को भी शेयर करो। देखते हैं आज कितने भक्त इस वीडियो को शेयर करके कमेंट में जय श्री राम लिखते हुए सनातनी पेज को फॉलो करते हैं। जय श्री राम।